एक बार की बात है, एक छोटी सी बिल्ली मौसी थी। वो बहुत प्यारी थी पर आज बहुत खुश भी, क्योंकि आज करवा चौथ था। बिल्ली मौसी ने लाल साड़ी पहनी, हाथों में चमकती चूड़ियां डाली और बोली, आज मैं अपने बिल्ली जी के लिए व्रत रखूंगी। उधर बिल्ला जी चुपके से रसोई में घुस गए और दूध का कटोरा उठाकर पीने लगे। इतने में बिल्ली मौसी आ गई। अरे, तुम तो व्रत तोड़ रहे हो। नहीं मौसी जी, मैं तो बस टेस्ट चेक कर रहा था। रात हुई, चांद आसमान